क्या एरिया में काम करता है? देखिएगा आपके साइड ऐसे जो होटल या रेस्टोरेंट या हॉस्पिटल्स में लगे होते हैं जो सिर्फ उसके अंदर काम करते हैं, उसके बाहर में काम नहीं करते। इसका एक एरिया होता है तो 100 मीटर या 500 या 1500 जो भी हो सकता है, वो उस मीटर उसी दायरे में काम करेंगे, उसके बाहर काम नहीं करेंगे। आप किसी होटल में जाके देखेंगे उसने एक बटन दबाया, दो दबाया तो सिर्फ वो उसी में काम करता है, उसके बाहर आपका उससे नहीं कर सकते। तो हाँ है ना, उसे कहते हैं क्या? वायरलेस लोकल मीडिया। ये एक निश्चित जगह तक ही कॉल करता है, उसके बाद वो कॉल नहीं कर सकते, उसी एरिया में काम करता है। समझ में आया आपको? GSM CDM TDM WLM समझ में आया? मोबाइल रिपेयरिंग को उसको शॉर्ट लेते हैं MR। समझ में आया? क्लियर? कोई डाउट इसमें? जैसे एक फोन